हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब हेल्दी होंगे, सेफ़ होंगे। तो गाइस, आज ब्लॉग की शुरुआत मेरी हो रही है 9 बजे से। और अभी मैंने नाश्ता नहीं बनाया है क्योंकि नाश्ता आज हल्का बनाना है मैंने। इसीलिए मैंने कहा जब खाएंगे उसी टाइम बनाऊंगी। और नाश्ते में मैं बना रही हूँ आज जवे। और जवे कैसे बनाती हूँ मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। और आज मेरा बेटा भी घर में ही है, इसकी मैंने आज छुट्टी कर दी क्योंकि इसकी तबीयत ख़राब है। इसको हल्का सा कफ़ हो रहा है और कोल्ड भी हो रहा है, तो इसीलिए मैंने इसको स्कूल नहीं भेजा। और ऐसी सेम मुझे भी हो रहा है, गले में थोड़ी खराश सी हो रही है और सर में दर्द हो रहा है। और आजकल सभी की तबीयत ऐसी चल रही है क्योंकि मौसम ही ऐसा हो रहा है कि हर किसी की तबीयत ख़राब है। ऐसी मौसम ही ऐसा चल रहा है ये। तो कोई नहीं, चलिए। इसीलिए मैं आज नाश्ते में कुछ अलग सा बना रही हूँ। रोटी खाने का बिल्कुल मन नहीं है किसी का भी। और अब बनाते हैं जवे और दिखाती हूँ। थोड़ा चटपटे स्पाइसी बनाऊँगी क्योंकि ऐसे मन कर रहा है खाने का। और चलिए बनाती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ, आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। चलिए दिखाती हूँ आप। तो गाइस, जवे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिए कुछ वेजिटेबल, आलू, शिमला मिर्ची, टमाटर, मटर, हरी मिर्च। चलिए इनको फटाफट से कट कर लेते हैं चुटकी बजा के। तो गाइस देखिए, वेजिटेबल मेरी कट हो गई हैं। अब देखते हैं बेटा क्या कर रहा है बाहर, फिर उसके बाद बनाते हैं जवे। स्माइल कर रहा है वो। अब दूसरा बनाओ। देखो मम्मा, ये रो रहा है। अब नेक्स्ट। देख ये हंस रहा है। हाँ, नखरे दिखा रहा है वो। मम्मा यहाँ पर एक और बनाओ। ये क्या बनाया? इधर आओ लवी, इधर आओ। तो गाइस, यहाँ पे मैं अपने बेटे की खांसी के लिए कर रही हूँ कुछ घरेलू उपाय, जिसमें मैं डाल रही हूँ अदरक का जूस और थोड़ा सा हनी। इसको मिक्स करके खिला देना है बच्चे को, जिससे कि गले की खराश और खांसी थोड़ी कम हो जाती है। और लगातार 2-3 टाइम खिलाने से तो एक हद तक ठीक ही हो जाती है। पर बच्चे खाते ही नहीं हैं, इनको खिलाने में बहुत दिक्कत होती है क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा होता है। तो खाने में बच्चे थोड़ा मुंह बनाते हैं। देखिए मेरा बेटा भी खाने में थोड़ा दिक्कत कर रहा था, जैसे तैसे मैंने इसको फिर खिला दिया था। चलिए, आप भी कभी ऐसा हो तो आप भी ज़रूर से ट्राई करिएगा अपने बच्चों के लिए, और काफ़ी हद तक इससे आराम मिल जाता है। देखते हैं अभी मेरे बेटे का रिएक्शन। अब शहद डाल दिया। कड़वी हुई है। ले शहद और डाल दूँगी। प्लेट में लो। बोलो ये जम्मी। बहुत कड़वी हुई है। तो गाइस, जवे बनाने के लिए हमें सबसे पहले जवे ले लेने हैं। उसको खाली कढ़ाई में रोस्ट कर लेना है और उसको निकालने के बाद फिर कढ़ाई में डाल देना है तेल। और साथ ही मैंने रखा है यहाँ पे गर्म पानी, जो बाद में काम आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, यहाँ पे तेल गर्म हो गया है मेरा, तो डाल देंगे इसमें सबसे पहले जीरा। और जीरा डाल दिया है मैंने। इसके बाद इसमें डाल देंगे हम आलू। आलू थोड़े फ्राई होने के बाद इसमें डाल दूँगी मैं हरी मटर। आलू और मटर को अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद डाल दूँगी मैं इसमें टमाटर। और टमाटर को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर इसके बाद डाल देने हैं इसमें थोड़े बहुत मसाले। मसाले में मैं डालूँगी हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला पाउडर
और मिर्ची तो मैंने बाद में डाली थी बेटे के लिए निकालने के बाद। और चलिए अब इसमें डाल देते हैं जवे, और जवे को भी थोड़ा बहुत इसके साथ अच्छे से फ्राई कर लेना है। और फिर इसमें डाल देंगे हम गरम पानी। गरम पानी डालने से जल्दी से कुक हो जाता है, इसीलिए मैंने इसमें गरम पानी डाला। और नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं, पर गरम पानी ज़्यादा बेटर रहता है। और देखिए यहाँ पे जवे मेरे पक रहे हैं। इसके बाद इसमें मैंने 5 मिनट के लिए ढक्कन लगाया था बस। उसके बाद देखिए मेरे जवे यहाँ पे रेडी हैं। चलिए अब इसको हम इंजॉय करते हैं। खा बेटा, यहाँ देखो। वो क्या है? वो देखो दिल। वो क्या है? दिल। तो गाइस अब हो रहा है शाम का टाइम। बेटे को चलानी थी थोड़ी बहुत साइकिल, तो यहीं पे गली में थोड़ी बहुत इसने साइकिल चलाई। साइकिल देखो, मैं साइकिल चल गई है। चलो बाय। देखो दादी, ये क्या घुमाने के लिए क्या बैठ जाओ। कहाँ बिठाओगे दादी को? वहाँ रूट पर। दादी ने आ गया, वो को बिठाना पड़ेगा। आप भी बैठोगे? बैठाओगे मेरे को? आप भी बैठोगे? कहाँ यहाँ बैठूं? कहाँ बैठूं? इतनी जगह नहीं है। मेरे बगल में बैठेगा। ट्रॉली है तेरी यार। दोनों भाऊ। आपकी ट्रॉली लगी है। भैंस। हैं? ओके। पीछे पीछे बैठ जाओ, यहाँ है। पीछे है रघु। तो टोकरी में बैठूं? पीछे है जगह, अरे यहाँ। यहाँ पे बैठ जाऊँ? हाँ बैठ जाओ। आप जाओ ना, आप मेरे लिए चीज़ी लेके आ गए। अब तो चीज़ी भी लेके आ गए यार। चीज़ी दे दो दादू को। आपको कौन सी चाहिए? आप ये ले लो। थैंक यू आप ले लीजिए। आप थैंक यू। और किसको नहीं दूंगा। चलो फिर आओ, बैक करो, फिर मान नहीं पा रहा हूँ। साइकिल बैक करो। यहाँ बैठ नहीं। तो गाइस आ गई थी हम साइकिल चला के। अब काट लेती हूँ मैं सब्जी। आज सब्जी में मैं काट रही हूँ लौकी, और बना लेते हैं लौकी की सब्जी। चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपको। चलिए गाइस इस वीडियो का कर देते हैं यहीं पे एंड पूजा पाठ के साथ। कल मिलती हूँ आपको फिर एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।